हेलो फ्रेंड्स, 100% इलाज चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये चैनल आयुर्वेद के प्रशिक्षित लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, इसलिए इस चैनल पर आपको मिलते हैं हर तकलीफ के 100% सफल इलाज। मौसम में अचानक से बदलाव आने के कारण अक्सर सबसे पहले इसका असर हमारे गले में दर्द होने से शुरू होता है, जिसके कारण हमें और दूसरी प्रॉब्लम होना भी शुरू हो जाती है। इस प्रॉब्लम को घर में ही ठीक करने के लिए आज मैं आपको एक बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा बता रही हूँ। गले में दर्द और गले में होने वाले तेज इन्फेक्शन के कारण खांसी जुकाम होकर सांस लेने में तकलीफ के साथ बुखार आ जाता है, तो भी ये नुस्खा एक जादू की तरह काम करता है। गले के दर्द के साथ साथ खांसी हो जाए और ऐसा लगने लगे कि गला अंदर से छिलने लगा है, तो भी इस नुस्खे से तुरंत फायदा होता है। तो आइए देखते हैं एक ऐसा पावरफुल घरेलू नुस्खा जो गले के दर्द को तुरंत खत्म कर देता है, और इसको बनाना सुपर इजी है। घर में रखी चीजों से ये हाथों हाथ बन जाएगा। गले के दर्द के इस नुस्खे को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक नींबू, और मैं इस नींबू को आधा काट लेती हूँ। तो अब हम इस आधे नींबू का रस निकाल लेंगे। अब हम लेंगे शहद और इसकी 1 चम्मच भरकर इसे नींबू के रस में डाल लेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि ये एकसार हो जाए। बस बन गया नुस्खा। इसको इसी तरह बना लेना है और बनाकर पूरा का पूरा एक बार में खा लेना है। इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। इसे आप दिन में कभी भी ले सकते हैं और इसको खाने के आधे घंटे बाद तक आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है, क्योंकि ये गले के अंदर लेप की तरह लगकर गले के इन्फेक्शन और दर्द को तुरंत खत्म कर देगा। ज्यादा तेज इन्फेक्शन वाले लोग इसे 2-3 दिन तक रोजाना दिन में 2 बार यानी एक बार सुबह और एक बार शाम को लेंगे, तो उनका भी गले का दर्द, खांसी वगैरह सब ठीक हो जाएगी। इस नुस्खे के साथ साथ गले के दर्द में कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए, जो मैं अब बता रही हूँ। मिर्च मसालेदार स्पाइसी फूड नहीं खाना है, ठंडा पानी नहीं पीना है और कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम वगैरह नहीं खानी है। गर्म खिचड़ी और वेजिटेबल सूप बनाकर पीना चाहिए। हल्का गर्म पानी पूरे दिन थोड़ा थोड़ा करके पीते रहना बहुत अच्छा है। बस इतना सा करते ही गले का दर्द पूरी तरह गायब हो जाएगा। मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए 100% इलाज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।